दोस्तों एआई वीडियो का गेम फिर बदल चुका है। क्लिंग ने अपना नया अपडेट क्लिंग 2.6 लॉन्च कर दिया है एंड अब ये सिर्फ वीडियो ही नहीं, ऑडियो भी खुद बना लेता है, जिसमें कि बैकग्राउंड साउंड्स, इन्वायरमेंट ऑडियो, एक्शंस की आवाज सब कुछ एआई खुद ऐड कर देता है। तो आज के इस वीडियो में हम क्लिंग 2.6 के कुछ नए फीचर्स के बारे में जानेंगे एंड कुछ एग्जांपल्स मैं आपको दिखाऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष। तो दोस्तों, अगर आप एआई वीडियो बनाते हो या बनाना चाहते हो तो आज का वीडियो आपके लिए होने वाला है, क्योंकि क्लिंग एआई इतना रियलिस्टिक हो गया है कि वीडियो देख के हम असली और एआई में फर्क भी नहीं बता सकते। सबसे पहले अगर बात करें क्लिंग 2.6 के फीचर्स के बारे में, अब क्लिंग ऑटोमेटिकली एनवायरनमेंट साउंड्स, फुट स्टेप्स, कार की आवाज, हवा, बारिश, इंजन, बैकग्राउंड एम्बियंस सब कुछ खुद जनरेट करके ऐड कर देता है वीडियो में। तो आपको एक एआई वीडियो अलग से और एक एआई ऑडियो अलग से जनरेट करने की जरूरत नहीं है। सब कुछ आप एक क्लिक में ही जनरेट कर सकते हो, मतलब पूरा वीडियो विद साउंड्स वन क्लिक। एंड क्लिंग 2.6 में मूवमेंट जो है वो और भी ज्यादा स्मूथ हो गए हैं इस बार। जैसे आप रनिंग शॉट्स ले लो, कैमरा पैनिंग ले लो, एक्शन मूवमेंट्स ले लो, स्लो मोशन, वाटर एंड क्लॉथ अगर सिल्यूमेशन देखो तो सब कुछ आपको एक रियल जैसा देखने को मिलेगा। फेस स्टेबिलिटी की अगर बात करूं तो पहले की तरह अब चेहरे पे डिस्टॉर्शंस नहीं आता और कंटिन्यूटी भी बहुत अच्छी है। कैरेक्टर के जो फेशियल एक्सप्रेशन है वो भी अब रियल टाइम फुटेज में हमें देखने को मिलते हैं। प्लस जो लिपसिंग है वो भी बहुत ही ज्यादा एक्यूरेट है। यह आप एक फुटेज देखो जो कि क्लिंग एआई से जनरेट हुई है। Our traditions define who we are. We have lived here for centuries, honoring the ways of our ancestors. एंड अब दोस्तों मैं आपको एक एग्जांपल के साथ दिखाता हूँ। जैसे अब हम चलते हैं हमारी स्क्रीन पे एंड मैं सब कुछ आपको करके दिखाता हूँ। सो इसके लिए सिंपली दोस्तों आपको इस वाली वेबसाइट पे चले जाना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। वहां से डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले तो लॉग इन या साइन अप कर देना। आपका अकाउंट अगर बना हुआ है पहले से तो आप लॉग इन कर सकते हो, नहीं तो आपको नया अकाउंट क्रिएट करना है तो यहाँ से आपको साइन अप कर देना है। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे और भी बहुत सारी चीजें आप इस एआई टूल के थ्रू कर सकते हो, बट आपको सिंपली वीडियो में जाना है। यहाँ पे क्लिंग 2.6 पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपनी इमेज अपलोड करनी है। जो भी इमेज आपके पास हो जिससे आपको एक वीडियो जनरेट करना हो तो वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं सेलेक्ट करता हूँ, मैंने एक इमेज यहाँ पे अपलोड की है एंड यहाँ पे आपको अपना प्रॉम्प्ट पेस्ट कर देना है, जो भी प्रॉम्प्ट आपको लिखना है। पर ये चीज ध्यान रखिएगा दोस्तों, जितना अच्छा प्रॉम्प्ट होगा उतना बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे। जैसे मैं यहाँ पे एक प्रॉम्प्ट लिखा है मैंने एंड इसका ये ऑडियो है, ये आपको ऑन रहने देना है। तो ये सारी चीजें ऑन रहने देनी है। यहाँ पे ड्यूरेशन आपको सेलेक्ट कर लेनी है, 10 सेकंड और 5 सेकंड, कोई सा भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। अभी हालांकि इसमें 5 और 10 सेकंड का ही है, बट जल्दी इसमें और भी लॉन्ग टाइम के लिए भी आने वाला है। तो फिलहाल मैं इसमें 10 सेकंड सेलेक्ट करता हूँ एंड उसके बाद जनरेट पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों कितना लो कॉस्ट है। सिर्फ 20 पॉइंट्स हमें देने एंड 20 पॉइंट्स में हमारा वीडियो जनरेट हो जाएगा। अगर बाकी एआई टूल्स के मुकाबले देखें तो ये वाला एआई टूल थोड़ा सा ज्यादा हमें सस्ता देखने को मिलता है। बाकी एआई टूल्स में जहाँ पे हमें $1 $2 पे करने पड़ते हैं, वहां पे हम इसको $0.25 में भी परचेज कर सकते हैं। तो बाकी एआई टूल्स के मुकाबले थोड़ा सा सस्ता हमें ये देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, वीडियो मेरा जनरेट हो चुका है। अभी इसको प्ले करके देखते हैं। एंड आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा रियलिस्टिक लग रहा है ये। पीछे की अगर वेव्स की आप बात करोगे, फुट स्टेप्स की अगर बात करोगे, तो बहुत ही ज्यादा रियल लग रही है ये वीडियो। यहाँ पे अगर आप ध्यान से सुनोगे तो फुट स्टेप्स भी इसमें सुनाई देंगे हमें। तो आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा मतलब डिटेल में इसने ये ऑडियो जनरेट किया, इसका बैकग्राउंड ऑडियो। अभी मैं कुछ एग्जांपल्स दिखाता हूँ आपको इस एआई टूल के, जो कि इससे जनरेट किए हैं एंड बहुत ही रियल वॉइस के साथ वो लगेंगे आपको। You see our culture from the outside, but to understand Russia, you must feel the winter, the history, the spirit of this place. तो देखा दोस्तों आपने, लिपसिंग भी कितनी ज्यादा एक्यूरेट है इसकी। तो मेरे को लग रहा है बाकी सारे टूल्स इसके सामने फीके पड़ने वाले हैं मार्केट में, क्योंकि इतने ज्यादा एक्यूरेट लिपसिंग के साथ ये वीडियो जनरेट करता है। इतने रियलिस्टिक बैकग्राउंड साउंड्स होते हैं, बैकग्राउंड एम्बियंस देख लो, फुट स्टेप्स देख लो, सारे कुछ इतना एक्यूरेटली ये करता है। तो अगर आप एक क्रिएटर्स हो तो बिना माइक के भी आप वीडियोस बना सकते हो, बिना साउंड इफेक्ट्स के आप सिनेमैटिक वीडियोस बना सकते हो, बिना एक्टर के आप शॉर्ट फिल्म्स बना सकते हो इससे, एंड बिना कैमरे के आप एड स्टाइल फुटेजेस निकाल सकते हो।
इस एआई टूल को यूज करके। अगर आप देखोगे तो इस एआई टूल को यूज करके आप बहुत सारी चीजें कर सकते हो। एंड ये जो नए अपडेट्स है इसके, वो यूट्यूबर्स, फिल्म मेकर्स, एडवर्टाइजर्स एंड सबके लिए गेम चेंजर होने वाले हैं। अब सिर्फ एआई से एक शॉर्ट मूवी बनाना पॉसिबल है। अभी मैं आपको इसके कुछ और एग्जांपल्स दिखाता हूँ। अभी एक फुटेज देखो जो कि क्लिंग 2.6 से जनरेट हुई है, जिसमें कि फुट स्टेप्स वगैरह इतने ज्यादा एक्यूरेट है कि वो भागते टाइम आपको सारे फुट स्टेप्स सुनाई दे रहे हैं उसमें। अभी मैं आपको एक और फुटेज दिखाता हूँ इसकी। जो सुनामी वगैरह आती है उसके भी कितने एक्यूरेट साउंड्स है इसके। It's bigger than anything I've ever seen. तो देखा जाए अगर दोस्तों, तो ये एआई टूल आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है अगर आप इसको ढंग से यूज़ करोगे तो। एंड काफ़ी ज़्यादा सस्ता भी है बाकी एआई टूल्स के मुकाबले। एंड अगर दोस्तों आप 12 दिसंबर तक इसको परचेज करते हो तो अनलिमिटेड प्लस प्लान भी आपको काफ़ी अच्छे डिस्काउंट में मिल जाएगा। बाकी कैसा लगा आपको ये टूल मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, एंड शेयर करना अपने उन दोस्तों के साथ ये वाला वीडियो जो कि एआई से वीडियो जनरेट करते हैं। बाकी चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड क्लिंग 2.6 ऑडियो जनरेटर को एक बार ट्राई जरूर करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी मैं जल्दी मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में।